श्रीगन्धं चन्दनं दिव्यं सौभाग्यं मनोहरं विलेपनं श्रेष्ठं चन्दनं प्रतिक्रियतां महा पुष्पालां समृद्धं पश्येमां सर्वहित्राः स्त्रे रङ्गे दुष्भागं सतिनो नमो नमः माता माधवी नमो नमः महालक्ष्मी नमो नमः ओम भागवत अधिष्ठात्री देवताभ्यो नमः ओम व्यासाय नमः सुखाय नमः ओम व्यासरूपाय नमो नमः सर्वेभ्यो देवेभ्यो नमो नमः मानव साधनम पापापहं गुणाधानम कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय श्रीगोविन्दाय गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुर्साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरवे कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय श्रीगोविन्दाय गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुर्साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरवे बोले कृष्ण कन्हैया विमतां वरिष्ठं वातात्मजं वानरयोतमुख्यं पधार्यो श्रीमाधवी उर्मिला सुश्रुतकीर्ति वरवा चारुरतन चारुसुमन पुरीमन करत अग्रकुल प्रवर्तक और हमारे आराध्य देव भगवान श्री अग्रसेन जी की 5145वीं जयंती है। इस अवसर पर अग्रवाल समाज अजमेर की ओर से जवाहर रंगमंच अजमेर में श्री अग्र भागवत कथा का आयोजन रखा गया। इस कार्यक्रम में हमारे प्रसिद्ध कथावाचक आचार्य नर्मदा शंकर जी गुरुजी के श्रीमुख से अग्र भागवत कथा का वाचन हुआ। हमारे कार्यक्रम के मुख्य अतिथि के रूप में प्रसिद्ध समाजसेवी श्री रमान दयाल जी बंसल और उनकी धर्मपत्नी उषा जी बंसल, विशेष आमंत्रित अतिथि के रूप में अतिरिक्त जिला कलेक्टर और अतिरिक्त जिला मजिस्ट्रेट अजमेर शहर RS अधिकारी आदरणीय श्री राजेंद्र प्रसाद जी अग्रवाल यहाँ पधारे। विशिष्ट अतिथि के रूप में प्रसिद्ध समाजसेवी श्री दीपचंद जी श्रिया एवं श्री लोकेश जी अग्रवाल, मुख्य यजमान के रूप में श्री गिरधारी लाल जी मंगल, श्री रमेश चंद जी अग्रवाल सैमसंग वाले, श्री उमेश चंद जी गुप्ता और श्री गोविंद नारायण जी कुचिलिया रहे। कार्यक्रम के हमारे मुख्य संयोजक श्री अशोक जी पंसारी जो संरक्षक अग्रवाल समाज अजमेर है वो रहे। इस कार्यक्रम में सभी समाज बंधुओं ने महाराज जी के श्रीमुख से अग्र भागवत कथा के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त की। अग्रवा के इतिहास के बारे में, अग्रसेन जी के इतिहास के बारे में, अग्र भागवत कथा के बारे में पूरी जानकारी लोगों को सुनने को और समझने को मिली। कथा के समापन पर सभी अग्रबंधुओं को प्रसाद वितरित किया गया। इस अवसर पर
अग्रवाल समाज अजमेर द्वारा जो विभिन्न सामाजिक सरोकारों से ओतप्रोत कार्यक्रम किए जा रहे हैं उन सभी के बारे में भी जानकारी दी गई और समाज के ज़रूरतमंद असहाय बेसहारा लोगों के बच्चों की शिक्षा के लिए, उनकी कन्याओं के विवाह के लिए और उनके परिवार में किसी भी चिकित्सा संबंधी कार्य के लिए अग्रवाल समाज अजमेर की ओर से जो भी उचित सहायता है वो देने के बारे में यहाँ घोषणा की गई। इसके अलावा श्री के अग्रवाल समाज की ओर से एक परिचय पुस्तिका वैवाहिक योग्य युवक युवतियों की प्रकाशित की जा रही है, उसके बारे में भी यहाँ जानकारी दी गई। इस कार्यक्रम में हमारे अग्रवाल समाज के और अन्य समाज के प्रबुद्ध नागरिकों ने सैकड़ों की संख्या में भाग लिया। शैलेंद्र अग्रवाल, अध्यक्ष अग्रवाल समाज अजमेर।